ओए तू हमारे घर पर क्यों आया है? चला जा यहाँ से, हम तुझे अपने साथ नहीं रख सकते। मम्मी हम लोग बाहर खेलने जा रहे हैं, शाम को आएंगे। अरे मेरे बेटे को बहुत तेज बुखार है, उसको दवाई दे देना और उसका ध्यान रखना। मैं आता हूँ। ओके ठीक है। मम्मी तुम क्यों परेशान होती हो? उसको बुखार है तो होने दो। चुप करो बेटा, ऐसे नहीं बोलते, तुम लोग जाओ यहाँ से। अरे यार मम्मी को तो ज्यादा ही प्यार आ रहा है इस पर। अरे इसे तो सच में बहुत तेज बुखार है, मैं इसके माथे पर ये गीली पट्टी रख देती हूँ। मम्मी तो हमारे से बिल्कुल भी प्यार नहीं करती, बस उसी से करती है। बेटा ऐसी बात नहीं है, उसको बहुत तेज बुखार है। बेटा उसके लिए कुछ खाने के लिए बना दो, वो भूखा है, वरना उसके पापा बोलेंगे कुछ नहीं खिलाया। ठीक है, लेकिन पहले सबसे बोलो कि वीडियो को लाइक करे। मैं पहले इस चिकन को काट लेती हूँ। चलो मैं इन चावल को वॉश कर लेता हूँ। अब इनको इसके अंदर रख देता हूँ और इसको ऑन कर दूंगा। चलो ये तो बनकर रेडी है। चिंटू बेटा ये लो खाओ, तुम्हारी फेवरेट चीज।